सबको हैप्पी एंडिंग ही पसंद है ना? पर ऐसा हमेशा तो नहीं होता। इसलिए सोचा एक छोटा सा मैसेज रिकॉर्ड कर लूं, ताकि वक्त से पहले अगर गुड बाय हो जाए मेरी जैसी हस्ती का, तो वैसे मरने का कोई सही वक्त थोड़ी होता है। ये जो हम कल टाइम डकैती करने जा रहे हैं उसके बारे में सोच में पड़ गया हूं कि पता नहीं हम कभी वापस आएंगे भी या नहीं। लेकिन हीरोगिरी में खतरा तो होगा ही ना, हर कहानी का एंड तो होना ही। पर शायद मैं कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूं, सब कुछ प्लान के मुताबिक होगा जैसा होना चाहिए। I love you 3000।